चिकन, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, हमारी जोड़ी बहुत अच्छी है। बिरयानी, मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैं चाहता हूँ हम हमेशा साथ रहें। बिरयानी, तुम मेरी सच्ची मोहब्बत हो। कल तुम कोर्ट में चिकन के खिलाफ गवाही देना। हम दोनों कराची वाले हैं। हाँ आलू, तुम ठीक कह रही है। चिकन तो बस टाइम पास था। ये झूठ बोल रहा है। बिरयानी सिर्फ मुझसे प्यार करती है। बिरयानी मेरी है, तुम सिर्फ उसका टाइम पास था। ऑर्डर। बिरयानी को गवाही के लिए बुलाया जाए। ये दोनों झूठ बोल रहे हैं जज साहब। मैं सिर्फ मटन से प्यार करती हूँ। मैं हमेशा उसी के साथ रहना चाहती हूँ। टूट जाए दिल तो दुख होता है, करके मोहब्बत किसी से ये दिल रोता है।